गाइस देखो अभी सुबह सुबह के बजे 7 और 7 बजे मैं फटाफट कलेक्शन करने आ गया। और गाइस बिन मौसम देखो कितनी बारिश हो रही है। गाइस देख सकते हो आप लोग, बहुत बारिश हो रही है। मैं बीआरसी में आया हूँ कलेक्शन करने, वहाँ पे एंट्री किया मेरे को। और मेरी गाड़ी पे गाइस, वो गाड़ी कभी भी बंद पड़ सकती है गाइस पूरा बीआरसी जंगल से भरा हुआ है। और ये मैं हमारे मस्त चाहते हैं तरीके बात करते जा रहे हैं, मौसम का एंजॉय लिया। गाड़ी संभाल के चलाओ, क्योंकि आप कहीं पे फास्ट जाने के चक्कर में, जल्दी जाने के चक्कर में आपको या मेरे को कुछ हो ना जाए। क्योंकि घर पे अपने किसी के माँ बाप इंतजार कर रहे, किसी की वाइफ इंतजार कर रही है, किसी के बच्चे इंतजार कर रहे हैं। तो ये वीडियो में मैं इतना ही बोलूँगा गाइस, गाड़ी स्लो चलाइए गाइस, क्योंकि रोड ईट गली कुछ बहुत ख़राब है गाइस। इसके लिए गाड़ी संभाल के चलाइए। काम पे थोड़ा आधा घंटा लेट पहुँचिए, लेकिन सुकून से पहुँचिए, अच्छे से पहुँचिए। सर 4 महीना डांटेगा और नहीं डांटेगा, इससे अच्छा आप आराम से जाइए और रिलैक्स में होके जाइए। क्योंकि गाइस बारिश में ना गाड़ी बहुत फिसलती है, तो देख सकते हो बारिश बहुत हो रही है। बारिश में बहुत जोर की बारिश हो रही है, बहुत जोर की। और मैं न्यू हेयर स्टाइल कैसे लग रहा है आपको? गाइस बातें भी बहुत ज़्यादा हो गई, थोड़ा अभी एक्शन में थोड़ा फोटो खिंचा लेते अपन ऐसा। ओहो अभी बॉडी भी दिखा है, थोड़ा बॉडी बताइए ज़रा गाइस। फ्रेंड मुझे तो बारिश में सिर्फ एक ही चीज़ का मज़ा आता है गाइस, बस घर में बैठे रहो मस्त। अभी तो मैं जॉब कर रहा हूँ, ये बारिश में तो मेरे को बहुत मस्त 4 महीने घर में बैठे रहो मज़े से, और मम्मी के हाथों से एक चाय मिल जावे और मम्मी के हाथों का भजिया मिल जावे गाइस। बस चाय भजिया, मतलब खाना खाने का मन नहीं करता, मतलब यही गरम गरम चीज़ खाओ और गाइस मम्मी के हाथ का मिल जाए तो और मज़ा आ जाती है मुझे। तो इस बारिश में मेरी मम्मी को बहुत मिस करूँगा, क्योंकि मैं काम पे रहूँगा दिन भर। जिस दिन संडे रहेगा उस दिन बनाएंगे तो भी काम पे जा सकते हो, क्योंकि मेरे को संडे भी रेस्ट नहीं है गाइस, संडे भी मैं जॉब करता हूँ। तो और क्या बताऊँ आपको मेरे बारे में। काम के मामले में तुम्हारा भाई बहुत सीरियस है। देखो ऐसी बारिश में सब लोग छुट्टी ले रहे होंगे काम पे, लेकिन मैं काम पे आया हूँ, जॉब पे आया हूँ। समझ सकते हो ना, मुझे काम का बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस। काम की मुझे बहुत ज़रूरत है, पैसा बहुत चाहिए गाइस। बस भगवान से यही प्रार्थना है कि भगवान जल्दी मुझे कामयाब करे, ताकि मैं मेरी माँ को वहाँ लेके जाऊँ जहाँ जिसकी सोच भी नहीं होंगी। मैं वहाँ मेरी माँ को लेके जाना चाहता हूँ, और वहाँ ऐसी अच्छी जगह में बिठाना चाहता हूँ मेरी माँ को कि हर घर वाले हमारे ख़ानदान में कोई ना बैठा हो। वैसी जगह पे मेरी माँ को बैठा के मैं खाना खिलाना चाहता हूँ, और हर चीज़ पे मेरी माँ हर सामान पे उंगली रखे तो वो सामान जल्द से जल्द देना चाहता हूँ। बस गाइस इतना ही बोलूँगा मैं इस वीडियो में, क्योंकि मेरा टाइम पास नहीं हो रहा। मैं आप लोग को सब बात बता रहा हूँ मेरे दिल की, तो मैं आप लोग के साथ टाइम पास कर रहा हूँ। आप लोग मेरा वीडियो देखिए और वीडियो में कमेंट करिए मेरा वीडियो कैसे लग रहा है गाइस। मैं वीडियो बहुत कम छोड़ रहा हूँ, क्योंकि गाइस मुझे कुछ कंटेंट नहीं समझ में आ रहा। आप लोग कमेंट करो, कुछ कंटेंट बताओ क्या भाई मैं कौन सा कंटेंट छोड़ूँ, समझे। तो गाइस सपोर्ट करो तुम्हारे भाई को, तुम्हारे भाई के कम सब्सक्राइबर है तो क्या हुआ। तो देख सकते हो आप थोड़ी बारिश रुक चुकी है, तो मिलते हैं अभी आपको लैब में। तो गाइस अभी मैं अपनी बिल्डिंग के पास पहुंच चुका हूँ। फिर मैंने हेलमेट निकाला, फिर गाड़ी से चाबी भी निकाला मैं। फिर अभी चलते हैं लैब पे। ये कुछ चाचा लोग बैठे हुए, ये अपना लैब है। फिर मैं अंदर एंट्री कर रहा हूँ। शंभो, ये हमारा लैब है, रुद्रा लैब। अभी चलो अंदर एंट्री। ऑलरेडी पूरा मिल चुका हूँ मैं। मेरा एप्रोन पहन लिया गाइस, देख सकते हो आप। मेरा भी नहीं है, ये सुनील भाई का एप्रोन है। और मेरी शर्ट यहाँ पे सूख रही है, बहुत गिली हो चुकी है, इतनी गिली हो चुकी है कि आपको पंखा चालू करके सुखाना पड़ रहा है, देख सकते हो आप। तो गाइस काम है, जॉब है तो करना पड़ेगा। इनको भी रेनकोट चाहिए, मेरे को भी रेनकोट चाहिए। सर रेनकोट दिलाओ, तुम भी बोलना चाहेंगे रेनकोट दो। रेनकोट चाहिए बस, सुनील भाई को रेनकोट दिलाओ पट पर रहो। भी ब्रांडेड वाला दिलाएंगे तो हमारे सर का नाम होगा, इस लैब का नाम होगा, तो हमको हमारे लैब का नाम और हमारे सर का नाम रोशन करना है। तो मिलते हैं अभी आपको बाद में। भाई के लिए इसकी हम लोग खाते, थोड़ा मूड फ्रेश करते, फिर काम करते। और देख सकते हैं हमारे लैब में कोई नहीं है, तो खाली हमारे लैब। इस लैब के हम ही 2 मेंबर है जो पूरा काम करते हैं। भीग के परेशान हो रहे हैं यार। देखिए भाई ने एक ही बात बोले, लेकिन दिल पे लगना नहीं बोले। भीग के परेशान हो रहे, काम कर रहे। रेनकोट दे दो बाबा, रेनकोट दे दो। तो अभी हमारे सर डी-मार्ट से हमको रेनकोट दिलाना ले, तो मिलते हैं आपको आगे। लोग भी घर में बैठ गए, तो बारिश में भीग गए। आज हमारे सर आए ले रेनकोट दिलाने। ये सुनील पजामा पहन रहे,
ये सुनील काला है, काला रेनकोट। तो फाइनली हम लोग को रेनकोट मिल चुका है। मैं भी रेनकोट पहन के घर पे जा रहा हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और कमेंट करो और वीडियो पूरा देखो।